हमारे पास ये ट्रेन देखने के लिए रोकी है लोगों ने। पूरी ट्रेन रोक दी है। ये क्या मस्त ट्रैक्टर चल रहा है। ड्राइवर ने ट्रेन रोक दी है ट्रैक्टर को देखने के लिए। ये पूरी ट्रेन रुक गई है, सब इधर ही देख रहे हैं हमारे ट्रैक्टर को कि क्या ट्रैक्टर चल रहा है। वाह, मज़ा आ गया।